भारत में ऐसे ऐसे मंदिर है वास्तुकला के जो आपको आश्चर्यचकित कर देते हैं। ऐसे ही एक मंदिर है जो ताजमहल से सैकड़ों साल पहले बना है। इंसानी हाथों का अद्भुत चमत्कार है वेणुगोपाल मंदिर। यह कर्नाटक में स्थित है। इसके अंदर सदैव एक बांसुरी की आवाज़ सुनाई देती है, वो भी मधुर आवाज़ आती रहती है। अतः इसे वेणुगोपाल मंदिर कहा जाता है। लेकिन आवाज़ कहाँ से आती है अभी तक एक किसी को नहीं पता है। एक रहस्य टाइप है। इस मंदिर में जाएंगे तो हल्का हल्का हमेशा आवाज़ आता रहता है, एकदम सुंदर सा आवाज़ आता है। इसीलिए इसे वेणुगोपाल मंदिर भी कहा जाता है। तो इस मंदिर के लिए एक लाइक तो बनता ही दोस्तों, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें।